दादी माँ दूर दूर से बर्फ को ले आती है और उससे एक सुंदर सा घर बनाती है। फिर दादी माँ उसी घर में बैठ के चूल्हा में आग जलाती है और रोटी बनाने लगती है। तभी एक बड़ा तोता एक बोतल पकड़ के दादी माँ के पास पानी मांगने आती है, लेकिन दादी माँ मटके में देखती है उसके पास भी पानी नहीं है। इसलिए दादी माँ और तोता चली जाती है पानी की तलाश में। फिर दादी माँ कई दूर में एक पुराना एरोप्लेन को देख लेती है और जल्दी से उस एरोप्लेन की तरफ दौड़ने लगती है। फिर दादी माँ एरोप्लेन के अंदर उठ जाती है, लेकिन दादी माँ को एरोप्लेन के अंदर एक बिस्कुट का पैकेट और कुदाल के सिवा कुछ नहीं मिलता। फिर दादी माँ उसी कुदाल से एक गड्ढा खोदने लगती है और दादी माँ को एक पुराना पानी का नल मिलती है जिससे पानी आ रहा होता है। फिर दादी माँ उस नल को चलाती है और सारे प्यासे तोता पानी को पीते हैं। उसके बाद दादी माँ सारे तोताओं को बिस्कुट खिलाती है, लेकिन फिर भी दादी माँ रोने लगी क्योंकि